आराम से आराम से। अबे साले ये क्या कर दिया? तुम्हारी कभी छोड़ेगा नहीं। अबे फुल्लू तेरे साथ काम करने में मुझे बहुत मजा आता है। अरे मालिक मैं कारीगर ही इतना अच्छा हूँ। अबे साले ये क्या कर रहा है? तुझे यहाँ से ईंट लाने के लिए किसने बोला? सारा काम खराब कर दिया। हाँ और पीछे और पीछे और पीछे और रुक जा सुबह साले पूरी दीवार गिरा दी तूने। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती नहीं हुई। अबे हाँ पकड़ो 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 पकड़ो। अब तो पक्का मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा नीचे आ जा।